Live with Ahmad. आज का बलाग गर्मी की शिद्दत में इजाफे मौसमिया तब्दीली के बारे में है इसमें हम बताएंगे कि हमारे यहाँ खसूसी तौर पर गर्मी में इजाफा क्यों हो रहा है ग्लोबल वार्मिंग किया है और उसके बुरे असरा से बचने के लिए कौन से तरीके अपनाए जा सकते हैं तो बलाग की तरफ चलते हैं आजकल जिस शख्स को देखें गर्मी के बारे में बात करता नजर आता है गिल्ली मोहल्लों में चौकों चौराहों में यही मौजूद चल रहा है लेकिन वक्त के साथ साथ गर्मी की शिद्दत में इजाफा क्यों हो रहा है यही आज का सबसे बड़ा सवाल है तो आइए इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं। इस महीने में हमारे शहर का दर्जा हरारत 46 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच चुका है और आने वाले दिनों में ये दर्जा हरारत 48 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान गर्मी की इस शिद्दत की वजह से हर कोई परेशान दिखाई देता है न सिर्फ इंसान बल्कि जानवर भी इस बढ़ती हुई गर्मी से न खुश दिखाई देते हैं हमें इस मौसम में मुख्त एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए बल्कि दिल के मरीजों के साथ साथ दीगर बीमारियों के शिकार अफरा को इस मौसम में खास एहतियात की जरूरत होती है माहरीन का कहना है कि जमीन की हरकत के नतीजे में मौसमियाती तब्दीलियां रूनुमा होती हैं जब जमीन हरकत करती है तो इसका जो हिस्सा सूरज के करीब होता है या जहां सूरज की शुआ सीधी पड़ती हैं, वहां गर्मी की शिद्दत में भी इजाफा होता है और जहां शुवाए तिरछी पड़ती हैं, वहां गर्मी कदरे कम होती है यही वजह है कि कुर अर्स पर मौजूद बेशतर ममालिक में रहने वाले लोगों की जल्द और उनके रंग बहुत ज्यादा काले बहुत ज्यादा सफेद या फिर बाज मिक में नॉर्मल होते हैं अगर हम पाकिस्तानी लोगों के गंदमी रंग के बारे में बात करें तो की वजह यह है कि पाकिस्तान में चार मौसम पाए जाते हैं लेकिन पाकिस्तान ऐसा मुल्क है जहां पिछले चंद बरसों से गर्मी की शिद्दत में तेजी से इजाफा हो रहा है गर्मी की शिद्दत में इस इजाफे की बेशर वजूहत हैं जिनमें से अहम तरीन वजह इस खत्े में रहने वाले लोगों का रहन सहन है बुनियादी वजह यह है कि यहाँ बसने वाले लोगों ने अपना लाइफ स्टाइल बहुत ज्यादा पर आसाइश बना लिया है हमारे मुल्क में अब मिट्टी के घरों की बजाय कंक्रीट की बड़ी बड़ी इमारतें बगैर किसी प्लान के खड़ी की जा रही हैं। इसी तरह एयर कंडीशन का हद से ज्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है जो गर्मी की शिद्दत में इजाफे का बाइस बन रहा है एक्सपर्ट कहते हैं की एयर कंडीशन के इस्तेमाल के नतीजे में जो गर्मी पैदा होती है वो न सिर्फ मौसम की शिद्दत में इजाफे का बायस बनती है बल्कि साथ ही साथ अलविदगी का भी सबब बनती है इसी तरह कंक्रीट से बनी हुई बड़ी बड़ी इमारतें सारा दिन सूरज से जो गर्मी अपने अंदर जज्ब करती हैं रात में वो गर्मी इंतहाई मुजिर सेहत गैस की सूरत में खारिज करती हैं, जो मौसम आरोप बहुत बुरी तरह असरअंदाज होती है और गर्मी की शिद्दत में बेपना इजाफा होता है हम कह सकते हैं इनके गर्मी की शिद्दत में इजाफे की सबसे बड़ी वजह ग्लोबल वार्मिंग या मौसमियाती तब्दीली है जिससे जमीन के दर्जा हरारत में बतदरीज इजाफा होता है इसकी बुनियादी वजह इंसानी सरगर्मियां हैं। इसके साथ साथ गाड़ियों और सनती कारखानों से मुजिर सेहत गैसों का अखराज है हमारे मुल्क में लोग गैर जरूरी सामान अशिया या कूड़ा क्रिकेट को जला कर खत्म करने को तरजीह देते हैं लेकिन ये नहीं सोचते कि गैर जरूरी साज और सामान कूड़ा क्रिकेट जलाने की सूरत में जो मुजर सेहत गैसों का अखराज होता है वो माहौल पर किस कदर बदतरीन असर छोड़ता है और उसके नतीजे में मौसमियाती तब्दीलियाँ भी पैदा होती है इस खत्े में गर्मी की शिद्दत में दिन बदन इजाफे की एक और वजह दरख्तों की कटाई भी है एक दरख्त दस एयर कंडीशन से भी ज्यादा काम करने की सलाहियत रखता है देखा जाए तो हमारे मुख्य और हमारे खिते में तेजी से दरख्तों की कटाई का अमल जारी है यही वजह है कि हमारा खत्म बुरी तरह मौसमिया तब्दीलियों से की जद में है काहम गर्मी की शिद्दत में इजाफा कमी मुकम्मल तौर पर ना सही लेकिन किसी हद तक हमारे हाथों में है अगर हम लोग अपने लाइफ स्टाइल पर नजर डालें तो हमें उन बेपना मौसमिया तब्दीलियों की वजूहत का अंदाजा हो जाएगा अब आते हैं इससे बचाव के तरीकों की जानब ग्लोबल वार्मिंग का मुकाबला करने के लिए हमें कसीर जहती अमली अपनाने की जरूरत है जिसमें अफराद कम्यूनिटीज तनजीमें और हुकूमतें मिलकर ग्रीन हाउस गैसों के अखराज को कम करने और मौसमियाती तब्दीली के असर को कम करने के लिए मिलकर काम करें। ग्लोबल वार्मिंग का मुकाबला करने के लिए बहरहाल कुछ तरीके हैं एक एक हमें ईंधन से काबिल तवानाई के दीगर जराये जैसे शमसी हुआ हाइड्रो और जियोथर्मल पावर की तरफ मुंतकिल होना पड़ेगा इससे ईंधन की खपत भी कम होगी और माहौल पर भी अच्छा असर पड़ेगा दो तवानाई की कारकर्दगी में इजाफा करें मूसलियत को बेहतर बनाएं, तवानाई के मसर आला का इस्तेमाल करें और तो की खपत को बेहतर बनाए तीन अमदो रफ्त को पेट्रोल और डीजल पर इंहसार कम करके इलेक्ट्रिक गाड़ियों की तरफ आना होगा जिससे जहरीली गैसों के अखराज से छुटकारा मिल सकता चार जंगलात और दरख्तों के काटने से परहेज करना होगा हमें जंगलात को महफूज करना है बल्कि दरख्त लगाने जैसी सरगर्मियों हौसला अफजाई करना होगी पाँच रोजाना इस्तेमाल के बाद बनने वाले कूड़ा क्रिकेट अफजला को रिसाइकल इंजीनियरिंग के जरिए दोबारा इस्तेमाल के काबिल बनाया जा सकता है जिसकी वजह से गैसों के अखराज में कमी होगी तरक्की याफ्ता ममालिक आजकल इसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे है छः पानी को हिफाजत को यूनी बनाए पानी के वसाइल को मौसर तरीके ऐसी इस्तेमाल करें और उसके बेपनाजिया ऐसी बची हमारे यहाँ लोग पानी का नाजायज इस्तेमाल करते जिसकी वजह से पानी के ऐायर में भी कमी हो रही है जो ग्लोबल वार्मिंग की एक बड़ी वजह है साथ, आबोहवा के हवाले हुआ से हुकूमती पॉलिसियों और बैन अल्वादों की पासदारी करें जो मौसमियाती तब्दीलियों को हल करने के लिए बनाई जा रही है आठ अवाम में मौसमिया तब्दीली के हवाले से शौर उजागर करें मौसमिया तब्दीली के असबाब असरा और हल के बारे में दूसरों के साथ मालूम शेयर करें माहौल दोस्त टेक्नोलॉजी को फरोग दिया जाए कौमी और निजी कंपनियों की हौसला अफजाई करें कि वो माहौल दोस्त टेक्नोलॉजी और जदीद तहकीक को इख्तियार करें और ऐसी मसनुआत तैयार करें जो माइबिल दोस्त हों तमीती कंपनियों और निजी ठेकेदारों को इमारतों की तमीर में गर्मी की शिद्दत में कमी जैसे तरीके अपनाने का पाबंद बनाया जाए इसके अलावा सबसे अहम काम ये है कि हमें अपने लाइफ स्टाइल में तब्दीली लाना होगी और माहौल दोस्त रवैये अपनाना होंगे ये था आज का बलाग हम फिर हाजिर होंगे अपने नए मौजू के साथ